আজি রিপাব্লিকান পার্টি অফ ইন্ডিয়া আঠাওয়ালের রাজ্যিক সংখ্যালঘু কোষের সভাপতি কায়েমউদ্দিন ডাঙরিয়া আর নর্থ ইস্ট অবজার্ভার বিনোদ নিকালজিয়ে বহুকেটা গুরুত্বপূর্ণ কথা কলে। নির্বাচনের যিখিনি প্রস্তুতি সেইখিনি করবলে সম্পূর্ণ সাজু আর পি আই দল। সর্বসাধারণ কৃষক রাইজর সদায় মাত মাতিব আর পি আই। ভবানীপুর সমষ্টির পরাও প্রার্থী থাকিব বলে কয়। মানে কথা বাৰ্তাৰ চেনেলৰ মাধ্যমেৰে সকল অসমবাসীক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু যিহেতু আমাৰ ইলেকশ্যন সমাগত, তো ইলেকশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা আমি পূৰ্ণ প্ৰস্তুতি হাতত লৈছোঁ। তো আমাৰ মাজত যিহেতু নৰ্থ ইষ্ট অবজাৰ্ভাৰ বিনোদ নিকালজী চাহ মোৰ লগতে আছে, তো তেওঁ যোৱাকালি আহি পাইছে। তো তেওঁ আমাৰ বৰপেটা ডিষ্ট্ৰিক্টতে মোৰ ইয়াত আছে, আকৌ গোটেই অসমখনত তেওঁ অবজাৰ্ভ কৰিব ক'ত কেনেকুৱা কি চলি আছে। তো আমি আমাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যনত আমি একদম এনেকুৱাকৈ প্ৰস্তুতি লৈছোঁ যে কমচে কম যাতে আমি 4-5খন ছিট উইন হৈ আহিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি যিখিনি পদক্ষেপ ল'ব লাগে সেইখিনি আমি লৈ আছোঁ। আৰু ছিটৰ কথা যিটো ক'লে, তো হয়তো আমাৰ যিহেতু বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত চেণ্ট্ৰেলত এলায়েন্স আছে, তো অসমতো আমি এলায়েন্সৰ কাৰণে আলোচনা চলি আছে। আমাৰ নৰ্থ ইষ্ট অবজাৰ্ভাৰ অলৰেডি আহি পাইছে, আকৌ অহা 10 তাৰিখে কেন্দ্ৰীয় মিনিষ্টাৰ ৰামদাস আঠাৱালে চাহ আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সভাপতি তেওঁ আহি আছে। আহি কেনে হয়তো আমাৰ অসমৰ বিজেপিৰ লগত আলোচনা বিলোচনা হ'ব। হোৱাৰ পাছত যদি ছিট আমাক ৰিজাৰ্ভেশ্যনত যদি এৰি দিয়ে, তো সেই ছিটকেইখন আমি এনেকুৱাকৈ বাছি থৈছোঁ, ভৱানীপুৰ, আপোনাৰ বাঘবৰ, চেঙা, তাৰপাছত বিজনী, আপাৰত আছে আপোনাৰ জোনাই, হাজোতো আলোচনা চলি আছে। তো এনেকুৱাকৈ আমি কেইখনমান ছিট বাছি থৈ দিছোঁ যদি এলায়েন্সত দিয়ে। তো সেইকেইখন ছিটত আমি আমাৰ ৰিপাব্লিকান পাৰ্টি অফ ইণ্ডিয়া আঠাৱালে দলৰ পৰা আমি ইলেকশ্যন খেলিম। আকৌ বাকী যিখিনি ছিট থাকিব অল অভাৰ অসমত, তো বাকীখিনি আমাৰ পৰা হাইকমাণ্ডৰ নিৰ্দেশমতে আমি বাকীখিনিত আমি প্ৰচাৰ চলাম। আকৌ যদি বিজেপিয়ে যদি আমাক এলায়েন্সত নিদিয়ে, যদি আমাক ইণ্ডিভিজুৱেল আমাক ডাইৰেক্ট আমাক অকলে খেলিব দিয়ে, তো তেতিয়া আমি এনেকুৱা ভাব লৈছোঁ কি অসমৰ ভিতৰত আমি কমচে কম লোৱাৰ ফৰ্মটো কমপ্লিট থাকিব, আকৌ আপাৰ অসমৰ দিগো থাকিব। কমচে কম আপোনাৰ 22 বা 25টা ছিট আমি অলৰেডি ইলেকশ্যন খেলিম, এইখিনি আমাৰ প্ৰস্তুতি চলি আছে। রিপাবলিকান পার্টি অফ ইন্ডিয়া ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট অনারেবল রামদাস জি আঠাওয়ালে সাহেব, উনোনে 4-5 দিন পহলে মুঝে কাহা কি আসাম মে যাকে আবি আনে ওয়ালে ইলেকশনকে বারে মে কুছ কার্যকর্তাকে বারে মে ডিসকশন মিটিং ওগেরে করনে কে লিয়ে ইহা মুঝে ভেজা হ্যায়। টোটাল নর্থ ইস্ট কা মে ইনচার্জ হুঁ, তকরিবন 8 স্টেট কা। आने वाले आसाम के इलेक्शन में हम लोग रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का हमारा डिस्कशन चल रहा है, ये भारतीय जनता पार्टी जो है उनके साथ में यहाँ आसाम में अलायंस करने के बारे में। वैसे तो हम लोग एनडीए में घटक पार्टी है, एनडीए के में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया नेशनल एनडीए जो अलायंस है उसमें है, लेकिन अभी पर्सनली आसाम में कोई किसी पार्टी के साथ में हमारा अलायंस नहीं था। पिछली बार हम लोगों ने 22 कैंडिडेट उतारे थे 2016 में। अभी इस टाइम भी अगर हम लोग बीजेपी के साथ हमारा अलायंस करना, अगर बीजेपी हम लोग को कुछ सीट छोड़ सकती है तो उनके साथ में हम लोग कुछ सीट के ऊपर अलायंस करके यहाँ लड़ेंगे। अगर बीजेपी के साथ में हमारा अलायंस नहीं होता है तो फिर हम लोग कब तकरीबन 20 या 25 सीट असम में खड़ा करेंगे। रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत अच्छा तरह से लोअर असम में है, लोअर असम के सभी डिस्ट्रिक्ट में है, अपर असम में कुछ डिस्ट्रिक्ट में है, लेकिन ज़्यादा सीट के ऊपर हम लोग अपने कैंडिडेट उतरेंगे नहीं है। सिर्फ 20-25 सीट के ऊपर अगर इंडिपेंडेंट लड़ना चाहे रिपब्लिकन पार्टी तो इतने ऊपर हम लोग लड़ना चाहते हैं। 2016 से यहाँ आ रहा हूँ, 2016 में ये पार्टी में 22 कैंडिडेट हम लोगों ने खड़ा किए थे। तो 2016 से लेकर अभी तक मैं हर महीने में 10-12 दिन आता रहता हूँ और कंटिन्यू अपर असम से लेकर लोअर असम के हर डिस्ट्रिक्ट में जाता हूँ। हमारा कार्यकर्ता स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, अभी तक 33 डिस्ट्रिक्ट में से 17 या 22 डिस्ट्रिक्ट अभी आज कुछ डिस्ट्रिक्ट कमेटी का मीटिंग्स है, तो तकरीबन 22 डिस्ट्रिक्ट में हम लोगों का पार्टी है, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया एक्सेप्ट किया है। और सबसे ज़्यादा लोअर असम में है, लोअर असम के बरपड़ा डिस्ट्रिक्ट में हमारा बहुत ज़्यादा पार्टी का काम चल रहा है, स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, संगठन बहुत अच्छा है। तो बहुत अच्छा लगा यहाँ आके, और यहाँ के लोग डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी की विचारधारा को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये बहुत सुखदायक बात है। बीजेपी के साथ में कुछ 10 सीटों के लिए हम लोगों ने लिस्ट हमारा बनाया है कि 10 हम लोग सीट मांगने वाले हैं बीजेपी के साथ में। अगर वो हम लोगों को सीट छोड़ते हैं अलायंस में
तो उसमें हम लोग कैंडिडेट खड़ा करने के लिए। लोअर असम में सबसे ज़्यादा सीट है। अभी आप बजाली के जो तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यस बजाली के, यस भवानीपुर सीट हम लोग मांगी है। कैंडिडेट कौन होगा? नहीं अभी 10 तारीख को हमारे केंद्रीय मंत्री जी और हमारे पार्टी के नेशनल प्रेसिडेंट आ रही है, तो उनके साथ में मीटिंग करके हम लोग फाइनल करेंगे। अगर बीजेपी ने अलायंस को क्या इग्नोर कर दिया तो आप लोगों का भवानीपुर में या बजाली के पटासार कुर्सी या भवानीपुर में आपका कैंडिडेट होगा ना? हाँ होगा, 100% होगा, सब जगह पे होगा। अगर बीजेपी ने अलायंस करने में मना किया फिर भी हम लोग अपना स्ट्रक्चर जो है, जो पार्टी का काम यहाँ चल रहा है, उनकी तरफ से हम लोग कैंडिडेट खड़ा करेंगे। भविष्य में आरपीआई टीम का लक्ष्य क्या है? भविष्य में आरपीआई टीम का लक्ष्य क्या है? अच्छा, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया ये जो पार्टी है ये एक आइडियोलॉजी लेके चल रही है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी की। जो ये पार्टी डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी ने बनाया था और 1956 में उन्होंने खुला पत्र के आधार पर इस भारत देश के सभी जनता के लिए उन्होंने दिया था कि रिपब्लिकन पार्टी नाम का एक ऐसा पार्टी हो जो इस देश में रूलिंग करे, और ये पार्टी इस देश में रहने वाले सभी लोगों के लिए, चाहे वो कोई भी जात का, धर्म का, पंथ का, किसी भी प्रांत का हो, सबका मूलाधिकार मिलना चाहिए, उसका फंडामेंटल राइट्स मिलना चाहिए और सभी गरीबों का कल्याण होना चाहिए। इसलिए डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी ने ये पार्टी की नींव रखी थी। यही विचारधारा लेके हमारे नेशनल प्रेसिडेंट रामदास जाटवले साहब, जो सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट मिनिस्टर इस देश में है, ये भी वही विचारधारा लेके चल रही है। तो हम चाहते हैं भविष्य में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के साथ में शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, जनरल या माइनॉरिटी के लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ना चाहिए, और आने वाले टाइम में भारत देश का, भारतीय संविधान को जिंदा रखने के लिए, भारतीय संविधान को, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया को चूज़ करना चाहिए और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का सरकार लाना चाहिए। बिल के बारे में हम लोगों ने बहुत बार गवर्नमेंट के साथ भी डिस्कशन किया था, अगर पब्लिक का उसको विरोध है तो उसके ऊपर 100% डिस्कशन होना चाहिए फिर एक बार पार्लियामेंट में, और एक बार उसके ऊपर विचार करके अगर जो कॉमन पीपल को उसका तकलीफ नहीं होना चाहिए इसके बारे में डिसीजन लेना चाहिए। जो कृषक आंदोलन चल रहा है दिल्ली में, आपका पार्टी किसानों को सपोर्ट कर रहा है या सरकार के पक्ष में है? ना कैसा है कि आंदोलन हम लोग जब देखते हैं कि हम लोग तो किसानों के साथ में रहने वाले लोग हैं, हम लोग गरीबों का काम करने वाले लोग हैं। हमारी जो पार्टी है तो इस देश के गरीब लोगों का पार्टी है, शेतकरी किसान लोगों का पार्टी है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि किसान लोगों को या गरीबों को मिसगाइडिंग किया जाता है, इसमें राजनीति आती है। तो ये राजनीति आने की वजह से बहुत बार आंदोलन जो होते हैं वो मिसगाइडेड होते हैं और आंदोलन गलत दिशा में जाने की कोशिश करते हैं। गवर्नमेंट ने, एनडीए गवर्नमेंट ने जो किसानों के बारे में जो रूल बनाया है संसद में, उसमें किसानों के बेनिफिट के लिए बनाया है, लेकिन उसको तोड़ मरोड़ के कांग्रेस ने इस किसान लोगों को अलग तरीके से फीडिंग करके ये बिल गलत है ऐसा लोगों के सामने लाने की वजह से कुछ हरियाणा और पंजाब के किसानों ने आवाज़ उठाया है, लेकिन देश के बाकी के किसानों ने किसी भी आवाज़ उठाए हुआ हमारे सामने दिखता नहीं है। तो इसलिए मैं अपील करना चाहता हूँ कि एक बार ये बिल के बारे में फिर एक बार किसान ने डिस्कशन करना चाहिए, उनके ऊपर स्टडी करना चाहिए और फिर आंदोलन को आगे बढ़ाना चाहिए। नहीं तो जो गवर्नमेंट ने जो बिल बनाया है तो वो बिल किसानों के हित के लिए है, आने वाले काल में किसानों को उसका बेनिफिट होगा। বজালীৰ পৰা ৰাজীৱ চৌধুৰীৰ ৰিপৰ্ট, অসম টুডে।